ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. رمضان کی مناسبت سے جو اسماء و صفات سے متعلق دروس کا سلسلہ منقطع تھا، آج بھی اذن اللہ تعالی دوبارہ اس کا آغاز ہو رہا ہے. آج کی اس نشست میں انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی کی صفات سے متعلق ایک صفت الموجود، اس سے متعلق پڑھیں گے انشاءاللہ. میں ہر درس کے آغاز میں اس بات کو کہتے رہتا ہوں اور آج بھی دہرا رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات سے متعلق تقریباً یہ یعنی 94 نمبر کی کلاس ہے. تو بات یہ ہے کہ جو اس سے متعلق قواعد جو شروع میں نے بتایا ہے اس کو اچھے سے سنیں، اس کو اچھے سے سمجھیں، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو ہم نے ایک ایک صفت سے متعلق پڑھ رہے ہیں پھر اس کو جانیں، تبھی بات واضح ہو پائے گی بإذن اللہ تعالیٰ. تو الموجود آج اس سے متعلق جو ہم پڑھ رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ ہیں، جیسے اللہ، الرحمن، الرحیم. تو یہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ ہیں وہ 100 سے زائد ہیں کتاب و سنت میں، اور اسماء حسنہ توقیفیہ ہیں، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں کہے کہ اللہ رب العالمین کا جیسے نام ہے ان اللہ السمیع العلیم، اسے معلوم ہو کہ اللہ رب العالمین کا نام ہے. یہ حدیث مبارکہ سے یہ بات معلوم ہو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک نام ہے. اللہ رب العالمین کی صفات یہ بھی توقیفیہ ہیں. توقیفیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں یا احادیث مبارکہ سے یہ بات ثابت ہو کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت ہے. اچھی طرح بات واضح ہو گیا آپ کو، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو اچھے نام ہیں، اللہ رب العالمین کے جو صفات ہیں، وہ ہمارے اجتہاد، ہماری رائے یا کسی کا قول اس بنیاد پر نہیں ہوگا. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اپنی طرف سے یا رسول اللہ کا اپنی طرف سے اللہ کے بارے میں اس کا نام یا اس کی صفت بتاتے ہیں، تو وہی جی شمار ہوگی. یہاں تک بات واضح ہو گئی. ایک چیز ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سلسلے میں کسی چیز کی خبر دینا، من باب الاخبار، کسی چیز کی خبر دینا. جیسے ہم کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کا وجود ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جب ہم کہتے ہیں کہ وجود ہے، اللہ تعالیٰ موجود ہے، تو یہ تو قرآن مجید میں اللہ رب العالمین کا بطور نام یا بطور صفت ثابت نہیں ہے نا، نہیں ثابت نہیں ہے، نہ ہی حدیث مبارکہ میں کہیں یہ بات ہے کہ اللہ رب العالمین کے ناموں میں سے ایک نام الموجود ہے یا اللہ رب العالمین کا جو، لیکن یہ ایک ثابت شدہ چیز ہے نا کہ اللہ رب العالمین کا وجود ہے، یہ تو ایک ثابت شدہ چیز ہے نا. لیکن یہ لفظ موجود نہیں ہے، یہ لفظ موجود نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کا وجود ہے یا اللہ رب العالمین موجود ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے کہنا کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے، یہ لفظ تو قرآن اور حدیث میں ثابت نہیں ہے، لیکن خلاصہ کلام اور نتیجہ تو یہی ہے نا کہ اللہ کی ذات موجود ہے. اللہ تعالیٰ کے نام بتا رہے ہیں، اللہ کی صفات بتا رہے ہیں، یہ کائنات بتا رہی ہے، میرا اور آپ کا وجود بتا رہا ہے کہ اللہ موجود ہے، نتیجہ تو یہی ہے نا. لیکن وہ لفظ موجود نہیں ہے کتاب و سنت میں اللہ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہم موجود کہیں. تو اس بارے میں مجھے آپ کو بتانا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں میں سے، اسماء حسنہ میں سے الموجود نہیں ہے، لیکن یہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے، نتیجہ ہے یہ. اب دیکھیے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے ایک میں قول سناتا ہوں، حالانکہ اس سے پہلے بھی میں نے 2-3 مرتبہ اسی قول کو سنایا ہوں میں، لیکن چونکہ وہ قول عام ہے، وہ قول عام ہے، میں آپ کو آج کے اس درس میں بھی سناتا ہوں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، یعنی چونکہ عام طور پر ہندوستان کا ماحول ایسا ہے کہ جو علماء ہیں
तो वो इब्न तैमिया रहमाहुल्लाह की जो किताबें हैं, मजमुल फतावा हो, जो उनके फतावे जमा किए गए, दीगर किताबें पढ़ते हैं, लेकिन आम तौर पर लोग, जो आम लोग हैं, वो तो उनको देखने की भी ये चीज़ नहीं मिलती। मजमुल फतावा भी कोई चीज़ है, इश्तिहार वगैरह में देख लेते होंगे, मैगजीन वगैरह में देख लेते होंगे कि ये बात इब्न तैमिया की मजमुल फतावा में लिखी हुई है, लेकिन किताब वगैरह देखते नहीं ना, पढ़ते नहीं ना। अल्लाह सुबहाना व तआला ने इस अजीम आलिम दीन को, मतलब हम जो कहते हैं ना शेखुल इस्लाम तैमिया, ये शेखुल इस्लाम बहुत बड़ा लकब है। मैं मौजू से दूर नहीं जाना चाह रहा हूँ, बताना चाह रहा हूँ कि जो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको इस कदर अजीम, गहरा और वसी इल्म अता किया है कि सतर सतर में जो है, मतलब सुबहान अल्लाह, वो इल्म की कुव्वत, वो जो जो रूहानियत है, वो जो पकड़ है, वो सतर सतर में मालूम होती है, एक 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 लाइन में मालूम होती है ये चीज़। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने एक उमूमी बात कही, इस बात को मैं आपको समझाता हूँ, वो ये है कि इब्न तैमिया रहमतुल्लाह कहते हैं, वो युफर्रक बैन दुआई वल इखबार अन, कि अल्लाह सुबहानहू व तआला की से जो हम दुआ करते ना, उसमें और अल्लाह सुबहानहू व तआला से मुतालिक जो खबर देते हैं ना, दोनों में फ़र्क करना चाहिए। और फ़र्क है कैसे, जब अल्लाह सुबहानहू व तआला से हम दुआ करते हैं तो किससे दुआ करना चाहिए, उसके ना उसके अस्मा हुस्ना से, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउहू बिहा, अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना से दुआ करना चाहिए। एक चीज़ होती है अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में खबर देना, कि जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन मौजूद है, वो अल्लाह का नाम नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सारे अस्माए हुस्ना, उसके सारे सिफात औलिया, और ये पूरी कायनात के नतीजे में बात कही जाती है कि अल्लाह ताला का वजूद है, अल्लाह मौजूद है, तो उससे हम दुआ नहीं करते, उससे अब्द लगा के अब्दुल मौजूद बोलकर नाम नहीं रखते, एक आध लोग रख लेते हैं नाम, क्योंकि वो अल्लाह का नाम नहीं है। कहा कि अल्लाह सुभान व तआला के नाम जिसे हम दुआ करते हैं, जिसे उनको पुकारते हैं, जिसे एक ताबुद और बंदगी वाली बात आती है, उसमें और अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में खबर देने में फ़र्क करना चाहिए। फला युदा इल्ला बिल अस्माइल हुस्ना, सिर्फ अस्माए हुस्ना से ही अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारना चाहिए, उसे दुआ करना चाहिए, उसकी बंदगी करनी चाहिए। वो अम्मल इखबार अनहु फला यकून बिस्मिन सय्यी, रहा मसला अल्लाह रब्बुल आलमीन के जब बारे में जब हम जो कोई खबर देते हैं ना, खबर, तो बुरे नाम से खबर नहीं देना चाहिए। बात वाजे हो रही है आपको, अल्लाह रब्बुल आलमीन से जब दुआ करते हैं, या अल्लाह को पुकारते हैं, या अल्लाह का तआरुफ करवाते हैं, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो बंदगी होती है, तो वो अल्लाह सुबहान व तआला के अस्माए हुस्ना से ही। रहा मसला अल्लाह के बारे में जब आप खबर देते हैं, खबर देते हैं, तो बुरे नामों से तो खबर नहीं देना चाहिए अल्लाह के बारे में। जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन मकर करता है, मकर, इससे पहले हमने दर्स दिया ना, तो अल्लाह ताला के लिए माकिर कहेंगे क्या, मकर करने वाला? हरगिज़ नहीं। जो मकर करता है उसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे बेहतर तदबीर करता है। वो अकीदु कैदा, इन्नहुम यकीदुना कैदा, वो अकीदु कैदा, कैद साजिश करना, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए यही बोलेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन साजिश करता है, नऊज़ु बिल्लाह, हरगिज़ नहीं। जो अल्लाह के दीन के लिए, जो अहले इस्लाम के लिए साजिश करते हैं, अल्लाह ताला उनकी साजिशों को नाकाम करता है, अल्लाह की साजिश वैसी होती है उनके उनके मुकाबले, ये माना है उसका, उसी हिसाब से कहना चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन को बुरे नामों से के तो खबर नहीं देना चाहिए, लेकिन अच्छे नाम से खबर देना चाहिए, या ऐसे नाम से खबर देना चाहिए जो भले ही अच्छा ना हो लेकिन बुरा भी ना हो। जैसे शैउन, शैउन के माने क्या हैं, चीज़, शैउन के माने चीज़, अल्लाह ने खुद अपने बारे में अपने लिए शय उन कहा है कुरान मजीद में, कुल अय्यु शयइन अकबरु शहादा, सूरह अनाम की आयत, हमने लफ्ज शय पर ही मुस्तकिल दर्ज दे चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन और खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह सुबहानहु व तआला की सिफात के तौर पर शय उन का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया है। सही बुखारी में इमाम बुखारी ने किताब तौहीद में जिक्र किया है, मैं तफसील में नहीं जाना चाहता हूँ, उसका सब जिक्र हो चुका अल्हम्दुलिल्लाह। तो शय उन बुरा लफ्ज तो नहीं है, लेकिन अच्छा लफ्ज भी नहीं है, अहसन, अहसन जिसे बोलते हैं शैउन, इसमें कोई खूबी है, कोई इसमें कोई मतलब हुस्न है, शैउन चीज, मतलब इसमें कोई हुस्न है क्या, नहीं, लेकिन इसके साथ कबाहत भी नहीं है, बुराई भी नहीं है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में जब खबर देते हैं, तो अल्लाह सुबहान व तआला के बारे में कहा, फला यकून बिस्मिन सय्यी, लेकिन कद यकून बिस्मिन हसन और बिस्मिन लैस बिसय्यिन, या तो अच्छे नाम से अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिलसिले में कोई खबर दें, जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए कदीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए मौजूद, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए चीज़, लेकिन बुरे नाम से तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिलसिले में किसी चीज़ की खबर नहीं देना चाहिए। ये इससे पहले भी मैंने काफ़ी मरतबा ये तफसील आपको बताया हूँ मैं, इसीलिए हाफिज़ इब्न अल क़य्यिम रहमतुल्लाह की एक किताब पहले मेरे पास थी, अब नहीं है, बदायुल फ़वाइद,
ये जो मैं कहता हूँ कि मेरे पास ये किताब नहीं, ये किताब नहीं है, बहुत सारे दुरुस में, ये दर्स के वक्त में मेरे पास किताब नहीं रहती है, बाद में अल्लाह रब्बुल आलमीन फराहम कर देते हैं, सुभान अल्लाह। ऐसे मैं पिछले कई दुरुस सुना आपने खुद कभी कभार किसी मुनासबत से, तो उसमें कहता हूँ कि ये किताब मेरे पास नहीं, मैं तो कहता हूँ है ना मेरे पास किताब, मतलब उस वक्त नहीं रहती है, बाद में अल्लाह रब्बुल आलमीन फराहम कर देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बदायल फवाइद भी मेरे पास नहीं है और बहुत यकीन है कि अल्लाह ताला अता कर देंगे इंशाल्लाह। हाफिज़ इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह की बदायुल फवाइद, वो दरअसल किताब क्या है मालूम? देखिए ऐसा सब करना चाहिए कि मुस्तकिल कोई तसनीफ़ वाली बात नहीं है कि बैठ के किसी ने उन्होंने तसनीफ़ की हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके दिल में कोई नुक्ता डालते हैं, आयत करीमा से मुतालिक कोई बात उनके सामने आती है, हदीस मुबारक से मुतालिक कोई बात आती है, तो उसको वो नोट कर लेते हैं, वही चीज़ें एकजा हो गई तो वो फिर एक तसनीफ़ बदायुल फवाइद, अनोखे अनोखे फवाइद। तो बदायुल फवाइद जो है ना, उस किताब में के आगाज़ में अल्लाह सुबहान व तआला की सिफात से मुतालिक उन्होंने बहुत सारे कवायद बयान किए हैं, उसमें से कायदा नंबर 7 जो उन्होंने बयान किया वो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो अस्माए हुस्ना हैं, कहा कि वो अस्मा तौकीफी हैं। अस्माए हुस्ना क्या है? यानी किताब और सुन्नत से नस्सन साबित होना ज़रूरी है। बस लोग कहते हैं नहीं अस्सत्तार अल्लाह के नामों में से है, नहीं, क्यों क्यों हम ये कहते हैं इतनी बड़ी बात? वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अस्माए हुस्ना में से है, अस्माए हुस्ना तौकीफिया हैं, मतलब उस पर हमको रुक जाना चाहिए, तवक्कुफ इख्तियार करना चाहिए। किताब सुन्नत से साबित हो तो ठीक है, नहीं तो नहीं। एक नाम मिलता है अल्लाह रब्बुल आलमीन का हदीस में, लेकिन वो हदीस सनद ज़ईफ़ है, तो हम बोलेंगे नहीं ये हम नहीं लेंगे। तो इंशाल्लाह मैं बहुत मुमकिन है आने वाली क्लास में या उसके बाद वाली क्लास में अल्लाह रब्बुल आलमीन के 99 नाम जो है ना, क्या है 99 नाम एक साथ हदीस में बयान किए गए हैं, लेकिन वो हदीस सनद सही नहीं है, जो मुसहफ़ के शुरू में होती ना वो हदीस से साबित नहीं है, वो उस पर मैं दर्ज दूंगा इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाहि तआला, दो किस्तें करके बिइज़्निल्लाहि तआला। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो अस्माए हुस्ना हैं, जो सिफात उलिया हैं, वो तौकीफिया हैं, लेकिन कहा कि वमा युतलक मिनल इखबार फला यजिब अन यकुन तौकीफिया, ये इब्न क़य्यिम का लफ्ज़ है रहमहुल्लाह। इखबार के अगर अगर बात करते हैं अल्लाह के बारे में जो खबर देते हैं हम, एक बंदा जो खबर देता है रब्बुल आलमीन से मुतालिक, वो तौकीफी होना जरूरी नहीं, उसके लिए उन्होंने मिसाल दी लफ्ज़ मौजूद के सिलसिले में, लफ्ज़ मौजूद कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मौजूद है, कुरान में लफ्ज़ है क्या नहीं है, हदीस में है क्या नहीं है, लेकिन नतीजा यही है अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना और उसकी सिफात उलिया, उसका कलाम, उसने जो अंबिया को भेजा है, उसने जो कायनात को खल्क की है, उसने मुझे और आपको जो पैदा किया है, ये इसका नतीजा है कि अल्लाह ताला मौजूद है। इस हद तक बस बहुत अच्छे दरवाजे हो गए आपको। ये जो देख रहे हैं हम फतावा लजना दायमा, मैंने इसके तारुफ पर ही मुस्तकिल दर्ज दिया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, फतावा लजना दायमा से मुतालिक अभी मैं बता नहीं सकता आपको, मतलब जिससे आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस कदर मोतबर, मतलब इन्हीं है ये इल्मी दुनिया में कितना मुस्तनद है। तो ये जो इसके दो हिस्से हैं, एक 26 जिल्दों के साथ है, फिर दोबारा इसको मजीद सवाल आने की वजह से उसको तबाह किया गया, तो फिर 11 जिल्दों में अलग से छापा गया है, 26,000 फतावे इसके अंदर जमा किए गए हैं। खैर बहुत ही बड़ी चीज़ है ये। इस सिलसिले में मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि एक मुस्तकिल सवाल ही आया है एक शख्स की तरफ से, एक शख्स ने सवाल किया है ये फतावा लजना दायमा जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर जो है 190, इसमें सवाल ये है कि एक शख्स ने कहा कि लम अजिद फ़ी अस्मा इल्लाही व सिफ़ातिही इस्मल मौजूद व इन्नमा वजद्दु इस्मल वाजिद, कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का मौजूद अल मौजूद मैंने नाम कहीं तो नहीं पाया, मैं अल वाजिद अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम तो मुझे मिलता है, अल मौजूद मुझे नहीं मिला है। अब इनको वो तकलीफ क्या है, इससे परेशानी क्या है कि अल मौजूद जब कहते हैं तो क्या मतलब है? अरबी कायदे के अतबार से, ग्रामर के अतबार से, एक होता है ना फाइल नासिर, नासिर के माने क्या है? मदद करने वाला। अब एक शख्स है नासिर, मदद करने वाला, और जिसके हक में मदद की जा रही है उसको कहते हैं इसमें मफूल, उसको क्या बोलते हैं? मंसूर। एक है हाफिज, हिफाजत करने वाला या याद करने वाला, जिसकी हिफाजत की जा रही है, जिसको याद किया जा रहा है उसको बोलते हैं महफूज। मजाजे हो गया आपको, जिसे हम बोलते हैं ना मकबूल, जिसको कबूलियत मिली है या जिसके अंदर काबिलियत दी दी गई है वगैरह। तो बिल्कुल वैसे ही वाजिद कहते हैं, मतलब किसी चीज़ को पैदा करने वाला, किसी चीज़ को वजूद में लाने वाला, और मौजूद कहते हैं वो ज़ात जिसको वजूद में लाया गया है।
तो अल मौजूद कैसे कहते हैं रब, कैसे कहते कह सकते हैं रब्बुल आलमीन को, तो क्या उसके लिए कोई वाजिद है क्या, उसके लिए कोई मौजिद है क्या, उसकी किसी ने वजूद में लाया है क्या उसको, क्या अल्लाह के लिए हम कहें कि अल्लाह मौजूद है? बात वाजिया हो गया आपको? तो फतावा लजना दायमा, लजना दायमा की जो उलमा की कमेटी है उनकी तरफ से जवाब दिया गया, और जवाब पर जो दस्तखत हैं उसमें शेख अब्दुल अजीज़ इब्न बाज़ रहमहुल्लाह अर रईस और शेख अब्दुल रज़्ज़ाक़ हफीफ़ी, बड़ी शख्सियत, बड़े उलमा में से, अब्दुल्ला बिन गदियान, अब्दुल्ला बिन क़ऊद, इन सब का मैंने तारुफ़ करवाया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, इन सब अकाबरीन के दस्तखत हैं। इसमें बात यही कही गई है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला का वजूद है, ये बिल्कुल वाज़ेह है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के वजूद से मुताल्लिक भी कोई बात कहना है क्या, सिवाय एक मुलहिद, एक दहरिया जो कहते हैं कि कायनात खुद ब खुद चल रही है, इसमें कोई, वो तो चुनिंदा लोग हैं, उनके अलावा सभी, चाहे गैर मुस्लिमीन में से मजहबी एतबार से कोई भी क्यों ना हो, अल्लाह ताला के वजूद से मुताल्लिक मुकम्मल तौर पर ईमान रखते हैं कि भाई अल्लाह ताला मौजूद है, मतलब वो ज़ात मौजूद है जिसने मुझे और आपको वजूद बख्शा है, ये माना, समझ रहे हैं आप? अब उसके बाद उन्होंने कहा कि वह हुआ सिफ़तुन लिल्लाहि बि इजमाइल मुस्लिमीन, अहले इल्म का इस बात पर इजमा है कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत है, बल सिफ़तुन लिल्लाहि इंद जमीउल उकला हत्ता अल मुशरिकीन ला युनाज़िउ फी ज़ालिका इल्ला मुल्हिदुन दहरीयुन, बल्कि मुशरिकीन के पास भी सभी अकलमंद, जो इसके जिसको भी अल्लाह ने अकल अता की, सभी उकला के यहाँ, मतलब जो भी, मतलब मजहबी एतबार से ना सही लेकिन उकला के पास ये बात मारूफ है और बिल्कुल वाज़ेह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का वजूद है, सिवाय मुल्हिद के, एक दहरिया के। अब उसके बाद देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन का जब हम कहते हैं कि उसका वजूद है या अल्लाह मौजूद है, तो इससे उसका कोई मौजूद भी है क्या, उसको किसी ने वजूद बख्शा है क्या, ये लाजिम नहीं आता। कैसे? किसी चीज़ का मौजूद होना उसकी दो किस्में हैं, एक वो जिसका वजूद ज़ाती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन को किसी ने पैदा नहीं किया है, उसका वजूद ज़ाती है, उसका वजूद ज़ाती है, हुव अल-अव्वल वल-आखिर वल-ज़ाहिर वल-बातिन, हुव अल-अव्वल फलैसा क़ब्लका शै, अंत अल-अव्वल फलैसा क़ब्लका शै, इससे मुतालिक मुस्तकिल दर्स हो चुका है ना अल्लाह ताला के अल-अव्वलिया पर, मैं समझता हूँ आसमान सिफात में पहला दर्स था वो सिफात से मुतालिक, कि अल्लाह सुबहानहु व तआला जो है अल-अव्वल है, उससे पहले कोई चीज़ नहीं है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो वजूद है वजूद ज़ाती है, उसको किसी ने वजूद नहीं बख्शा है। और एक वजूद की दो किस्में, एक वजूद ज़ाती जो अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए, दूसरा वो कि जिसका वजूद उसी वक्त हो सकता है जब उसका कोई मौजूद हो, जो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन है। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए जब हम मौजूद बोलते हैं तो किस माने में, कि भाई अल्लाह रब्बुल आलमीन है, हय्युन के माने में, कि अल्लाह है शुरू से, इस माने में, इस माने में मौजूद उर्फ आम में, एक आम आदमी जो बोलते हैं ना कि भाई हाँ वो है, इस माने में, उसको उसका नतीजा ये नहीं है कि उसको किसी ने वजूद बख्शा है क्या, नहीं, ये माना में नहीं है वो। इस पर शेख अब्दुल अजीज इब्न बाज़ और दीगर अकाबरीन अहले इल्म के दस्तखत हैं इस पर। फिर आगे फिर उसी शख्स ने दोबारा लंबा चौड़ा सवाल किया है और इन उलमा पर कहा कि मेरा सवाल आपने समझा ही नहीं। फिर जो है उलमा ने जो है शेख इब्न बाज़ वगैरह ने फिर उससे जवाब दिया और जवाब देकर के कहा कि हमने आपका सवाल समझा भी, जवाब दे दिया भी, लेकिन आपने जवाब नहीं समझा, वलाकिन नकमा फहीम तल जवाब, ऐसे ही लिखा उन्होंने। तो ये बात अच्छी तरह वाजे हो जानी चाहिए। दर्स के इख्तिताम में एक बात आपको बता देता हूँ, वो ये है कि अस्माए हुस्ना तौकीफिया हैं, अल्लाह ताला के सिफात तौकीफिया हैं, लेकिन जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के तआरुफ में कुछ ऐसे, ये ज़रा ध्यान से सुनिएगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन के तआरुफ में जब ऐसे कलिमात इस्तेमाल किए जाते हैं जो किताब व सुन्नत से साबित नहीं हैं, अल्लाह के तआरुफ में जब ऐसे कलिमात साबित किए जाते हैं, ऐसे कलिमात कहे जाते हैं जिसका ना साबित होना साबित है, मतलब नहीं कि ना उसके हक में कोई नस मिलता है, ना वो नहीं है ऐसा नहीं कहना चाहिए करके कोई रद मिलता है शरीयत से, ना इस बात साबित है ना नफी साबित है, ऐसे कलिमात जो अल्लाह के तआरुफ में कहे जाते हैं, कायदा मालूम करके रखिए, ऐसे कलिमात जो अल्लाह के तआरुफ के बारे में कहे जाते हैं जिसका ना इस्बात साबित है ना सबूत साबित है कि भाई अल्लाह के बारे में ऐसा कहना चाहिए, ना ही उसकी नफी साबित है कि नहीं कहना चाहिए, ऐसा भी नहीं है, लेकिन वो कलिमात अल्लाह के तआरुफ के लिए कभी कह देते हैं, तो इस सिलसिले में हम कहने वाले शख्स से तफसील मांगना ज़रूरी है कि कहने वाला शख्स किस बुनियाद पे कहता है। मिसाल के तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए कहता है कि अल्लाह ताला मौजूद है और उसके नतीजे में वो जहन में ये रखता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को भी किसी ने वजूद में बख्शा है, तो हम कहेंगे कि ये बातिल है,
اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تنزیہ کریں گے, اللہ کی ذات کو منزہ بیان کریں گے, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے متعلق ہم وہ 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 بات کہیں گے جو وہاں پر کہنا چاہیے, اور کہیں گے کہ بات باطل ہے. اسے کوئی یہ یہ کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین کا وجود ہے, اللہ ہی نہیں ہے, کائنات ایسے ہی چل رہے, ایسا نہیں ہے, اللہ موجود ہے, تو پھر یہ کہیں گے میری بات صحیح ہے, بھلے یہ لفظ ثابت نہیں ہے لیکن بات آپ کی درست ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کہتے ہیں جہت, جہت بولتے ہیں ایک سمت, ایک رخ. ابھی قرآن مجید میں احادیث مبارکہ میں ثابت نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے جہت, لیکن کوئی یہ کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے جہت ہے تو ہم بولیں گے بھی کتاب و سنت میں نہ اس کا ثبوت ملتا ہے نہ اس کی نفی ملتی ہے. آپ کا کیا مقصود ہے؟ اگر آپ کا مقصود اللہ رب العالمین کے لیے ایک جہت کہہ کر کے, ایک رخ بتا کر کے آپ ایک جگہ متعین کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک مکان سے جڑا ہوا ہے, تو ہم کہیں گے باطل ہے, یہ باطل ہے. بات واضح ہوگی آپ کو. لیکن کوئی یہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جہت ہے کیونکہ اللہ رب العالمین کے تعلق سے کتاب و سنت میں ثابت ہے کہ اللہ رب العالمین اوپر ہے, عرش پر مستوی اوپر ہے, تو ہم کہیں گے کہ بات آپ کی درست ہے. لیکن بہتر یہی ہے کہ اس طرح کے الفاظ سے مکمل بچا جائے. اللہ تعالیٰ کے لیے موجود کہہ سکتے ہیں ان دا ضرورت کے وقت میں, لیکن اس سے بچ کر کے اللہ تعالیٰ حی ہے, اس کا بدل موجود ہے, تو بہتر ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جہد کا لفظ استعمال ایک مناسبت کی وجہ سے ٹھیک ہے, لیکن اس کے بدل میں یہ کہیں کہ اللہ رب العالمین کی صفت علو, اللہ رب العالمین بلند ہے, فی السماء, اللہ تعالیٰ آسمان میں ہے, آسمان سے مراد آسمان اوپر ہے, یہ جو کتاب و سنت میں جو اس کے تعلق سے تعبیر آئی ہے وہ کہہ دیتے ہیں تو زیادہ بہتر ہے. بات واضح ہوگی آپ کو. آخری بات, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الواجد جو کہتے ہیں اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں کتاب و سنت سے کہیں ثابت نہیں. ہماری معاشرتی زندگی میں عبد الواجد نام رکھتے ہیں, الواجد کے ساتھ العبد, عبد لگاتے ہیں, جیسے عبداللہ, عبد الرحمن. الواجد اللہ رب العالمین کے لیے بطور اسم نہ قرآن مجید میں ثابت ہے نہ کسی صحیح حدیث سے یہ بات ملتی ہے, یہ بات بالکل واضح ہو جانا چاہیے. بارک اللہ فیکم جمیعاً. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے رب, اپنے خالق, اپنے مدبر کائنات, اپنے معبود حقیقی سے متعلق واقف ہونے اور اپنی عبادتوں میں حسن لانے کی اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.